दोस्तों अक्सर हमारे मोबाइल फ़ोन में लो साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है, जिससे आप लोग काफ़ी परेशान हो जाते हो और सर्विस सेंटर या रिपेयर शॉप जाके अच्छा खासा खर्चा कर देते हो। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने घर पे ही खुद से मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर सकते हो और लो साउंड की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना होगा, एक ब्रश और थिनर की ज़रूरत आपको होगी। ब्रश पे थोड़ा थिनर लगा के आपको अच्छे से स्पीकर वाले हिस्से को रगड़ के साफ़ करना है, जिससे उसकी डस्ट हट जाएगी और आपको अच्छे से क्लियर आवाज़ सुनाई देने लगेगी। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब